जो आप अब सुनने वाले हैं, उस पर यकीन कैसे करोगे? चले शुरू करते हैं। क्लार्क्स नटक्रैकर साल भर के लिए हजारों सीड्स जमीन में छुपा देता है। हैरत की बात यह है कि ये महीनों बाद भी बहुत सी जगहों को याद रख लेता है और अपना खाना ढूंढ लेता है। उसकी जबरदस्त मेमोरी की वजह से ये दुनिया के स्मार्ट टेस्ट बर्ड्स में शुमार होता है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फैक्ट ब्लास्ट को सब्सक्राइब करना मत भूलना।